आज मैं बना रही हूँ क्रिस्पी बटर बेबी पोटैटोज़। सबसे पहले बेबी पोटैटोज़ को अच्छी तरह से उबालकर बिना छिलका उतारे हल्का सा फ्लैट कर लिया। अगर आपको ऐसी आसान और टेस्टी रेसिपीज़ पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अब कॉर्नफ्लोर में लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, हल्दी, चाट मसाला, ओरिगेनो, लहसुन का पेस्ट मिलाकर बैटर तैयार कर लिया। फिर हर पोटैटो को बैटर में डिप करके बटर लगे पैन में शैलो फ्राई कर लिया। दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक प्लेट में निकाल लिया। तैयार हैं हमारे क्रिस्पी बटर बेबी पोटैटोज़।